मुझे लगता है अब इनको बुग़्ज़ कराची हो गया है। जो छोटी गलियां हैं ना, वहाँ पर बहुत बड़े लोग बराजमान हैं ना, नेक शरीफ बाकिरदार, उनसे पूछिए जाके अंदरूनी गलियों के बारे में। कितनी बार मुनाफिकों का नाम लो, मुनाफिक हैं ये लोग, गलत बयानी करते हैं, अपना काम करते नहीं हैं, निकम्मे हैं ये लोग। इदारे नूर हक के सामने भी जाके कह सकता हूँ, कोई मसला नहीं है, डरता बढ़ता नहीं। आप उनसे कमिटमेंट ले लें कि वो अपनी बात पर कायम रहेंगे, मैं तैयार हूँ, मुझे कोई मसला नहीं है। इदारे नूर हक भी मेरे लिए काबिल एहतराम है, बहादराबाद भी मेरे लिए काबिल एहतराम है, इंसाफ हाउस भी मेरे लिए काबिल एहतराम है। जहाँ पे कराची की आवाम के मसाइल को हल करने के लिए संजीदगी के साथ गुफ्तगू होगी, मैं तैयार हूँ।